नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त अमन भगत और आप सबका फिर से स्वागत करता हूँ हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में आप यूट्यूब खोल के कोई भी वीडियो देख रहे हो, तो उसमें अगर आवाज़ नहीं आ रहा है, मतलब वीडियो तो चल रहा है प्रॉपर्ली पर वीडियो में एकदम साउंड ही नहीं है और आप इस चीज़ से बहुत ज़्यादा परेशान हो कि पता नहीं आपके फ़ोन में क्या हो गया। तो इस वीडियो में बने रहना, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो ये प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व होने वाला है, ठीक है? तो उसके बाद आपका नो मैटर जो भी फ़ोन हो, उसमें ये जो प्रॉब्लम है साउंड नहीं आने का, ये सॉल्व हो जाएगा। सेटिंग करने के तुरंत बाद ही आप देखोगे कि आपके फ़ोन में प्रॉपर्ली साउंड आ रहा है, ठीक है? अभी करंटली क्या हो रहा है कि आपके फ़ोन में आप वॉल्यूम बटन पे क्लिक कर रहे होंगे, ठीक है? फुल वॉल्यूम कर दिए होंगे। स्क्रीन पे तो फुल वॉल्यूम दिखा रहा है, पर बिल्कुल भी आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा होगा। पर आज की इस वीडियो में मैं आपको जो स्टेप्स बताऊँगा, वो स्टेप्स को आप फॉलो करके अगर अप्लाई कर दोगे अपने फ़ोन में, तो आपके फ़ोन में आप देखोगे कि जैसे पहले आपके फ़ोन में साउंड आता था, वैसे साउंड आने लग जाएगा, ठीक है? और वॉल्यूम बटन से जैसे आप कम करोगे तो कम होगा, ज़्यादा करोगे तो ज़्यादा होगा, ठीक है? तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली सीखते हैं कि ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे करके किया जाता है। तो दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन में यूट्यूब खोल के कोई भी वीडियो प्ले कर देते हो, फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए मैं कुछ भी प्ले कर देता हूँ, मान लीजिए ये वाला वीडियो प्ले कर दिया, ठीक है? और आप देखते हो कि आपके फ़ोन में जो साउंड है आपने फुल कर रखा है वॉल्यूम बटन पे क्लिक करके, फिर भी अगर आपके फ़ोन में एकदम म्यूट हो रखा है, आवाज़ ही नहीं आ रहा है, ठीक है? आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, बहुत सारा सेटिंग चेंज करके देख लिया, पर कहीं से भी आपका आवाज़ नहीं आ रहा है, तो इस वीडियो में बने रहना, क्योंकि इस वीडियो में ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन 110% मैं आपका करवा दूँगा, ठीक है? तो इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, सबसे पहले तो यूट्यूब को कट कर दो एंड बैकग्राउंड से बोर्ड रिमूव कर दो, ठीक है? एंड उसके बाद आपको जो भी अभी एंड्रॉइड फ़ोन है उसमें आपको सेटिंग्स खोल लेना है, ठीक है? आप सिंपली सेटिंग्स खोलना, सेटिंग्स खोलने के बाद देखो ऊपर में आपको सर्च बार देखने को मिलता है, आपको सिंपली सर्च बार पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको लिखना है RESET रीसेट। इधर रीसेट का बहुत सारा ऑप्शंस आएगा। अब आपको यहाँ पे देखना है, एक जगह रहेगा रीसेट ऑल सेटिंग्स, ठीक है? अगर आपको कहीं वो दिख जाता है आपके फ़ोन में तो उस पे सिंपली क्लिक करना एंड क्लिक करने के बाद उधर आपका जो फ़ोन का पासवर्ड या पिन या पैटर्न जो भी है वो मांगेगा, आप एंटर कर देना एंड उसके बाद जो कि है आपका फ़ोन हो सकता है एक बार स्विच ऑफ हो एंड स्विच ऑफ होके जैसे ऑन होगा, आप देखोगे कि आपका जो यूट्यूब का प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्व हो गया होगा, ठीक है? और अगर आपके फ़ोन में रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन नहीं आता है, जैसे कि मेरे फ़ोन में देखो रीसेट ऑल सेटिंग्स नहीं आ रहा है, मेरे फ़ोन में ये सब ऑप्शंस आ रहा है। तो यहाँ पे आप क्या करना, रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स जो लिखा है इस पे आप क्लिक करना एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली, ठीक है? आपको रीसेट सिस्टम सिस्टम सेटिंग्स ओनली पे क्लिक कर देना है, ठीक है? और यहाँ पे जो कि है आपको अपना जो भी पासवर्ड है या पिन है वो एंटर कर देना है। तो इधर हम फटाफट एंटर कर देते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने अपना पासवर्ड एंटर कर दिया, उसके बाद सिंपली राइट पे क्लिक करते हैं एंड इधर लिखा आएगा रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली, आपको इस पे क्लिक करना है एंड इधर रीसेट सिस्टम सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है, ठीक है? तो इधर जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा सिस्टम का सेटिंग रीसेट हो गया, तो आपको यही करना है, ठीक है? और अगर आपका फ़ोन अगर ये सब करने के बाद अगर स्विच ऑफ नहीं होता है, तो सिंपली आपको अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ कर देना है, ठीक है? आपको रीस्टार्ट नहीं करना, आपको सिंपली पावर ऑफ पे ऐसे कर देना है, ठीक है? पावर ऑफ कब कर देना, आपका फ़ोन जो कि पावर ऑफ हो जाएगा, ठीक है? इधर हो सकता है कि थोड़ा-सा टाइम लगे स्विच ऑफ होने में एंड हो सकता है कि स्विच जब खुले भी उस समय भी थोड़ा-सा टाइम लगे, तो कोई डरने वाली बात नहीं है। आपका फ़ोन को एक बार आप रीसेट सिस्टम सेटिंग्स कर देते हो या रीसेट ऑल सेटिंग्स कर देते हो, उसके बाद आपके फ़ोन को अगर स्विच ऑफ करना है, अगर खुद से हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर खुद से नहीं होता तो आपके फ़ोन को मैनुअली एक बार स्विच ऑफ करना है एंड स्विच ऑफ करने के बाद आपको लगभग 1 मिनट के लिए वेट करना है एंड उसके बाद अपने डिवाइस को दोबारा से स्विच खोल देना है, ठीक है? तो इधर मैंने स्विच खोल दिया है, तो ऐसे आपका स्विच ऑन होगा। अब स्विच ऑन होने के बाद थोड़ा-सा वेट कर लेना है, आधा मिनट जैसा। अगर जब जब प्रॉपर स्विच ऑन हो जाता है, उसके बाद आपको अपना फ़ोन का लॉक खोलना है एंड उसके बाद इंटरनेट खोल के आप यूट्यूब चला के देखना। आपके यूट्यूब में 100% साउंड आएगा, ठीक है? साउंड का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और अगर उसके बाद भी आपके फ़ोन में अगर साउंड नहीं आ रहा है यूट्यूब में, ठीक है? तो हो सकता है कि खाली यूट्यूब में ना आए, सभी ऐप में प्रॉब्लम होगा, ठीक है? आपका म्यूज़िक में भी साउंड नहीं आ रहा होगा, आपका वीडियो प्लेयर में भी नहीं आ रहा होगा, कोई भी ऐप का कुछ भी साउंड नहीं आ रहा होगा। इसके मतलब अगर आपका यूट्यूब में फिर भी साउंड नहीं आया, ठीक है? तो इस केस में आपका हो सकता है कि आपका फ़ोन का जो हार्डवेयर है उसमें प्रॉब्लम हो, ठीक है? तो अगर हार्डवेयर में प्रॉब्लम हुआ तो फिर भाई लास्ट में आपको यही करना पड़ेगा, आपको किसी टेक्नीशियन के पास जाना पड़ेगा। वो पूरा फ़ोन को खोल के चेक करेंगे। मैं ज़्यादातर होता है कि कितने बार जो स्पीकर रहता है फ़ोन का वो ख़राब हो जाता है, ठीक है? तो स्पीकर ख़राब हो गया हो तो स्पीकर चेंज करेंगे या बोर्ड से कोई प्रॉब्लम कभी-कभी हो जाता है तो उसको ठीक करेंगे, ठीक है? पर ऐसा बहुत कम ही होता है जो मैंने आपको बताया कि ये फ़ोन को टेक्नीशियन के पास ले जाना पड़ेगा। ज़्यादातर टाइम जो कि है बिना टेक्नीशियन के पास ले जाए ही ठीक हो जाता है, ठीक है? जो मैंने आपको सेटिंग्स बताए सब सेटिंग्स कर लेना, एक बार स्विच ऑफ फ़ोन को कर देना। स्विच ऑफ करके आप जैसे ही ऑन करोगे तो आपका जो फ़ोन है वो प्रॉपर्ली साउंड देने लग जाएगा, सब ऐप्स में अच्छे से साउंड आएगा, ठीक है? तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो में एक लाइक ज़रूर कर देना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उस पे क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।